हाय फ्रेंड्स, AR मोटर जहीराबाद। ये होंडा अमेज पेट्रोल वेरिएंट है। देख सकते हैं इसका हम इंजन फुल ओरलिंग कर रहे हैं। इसका कंप्लेंट है कस्टमर नीचे ग्रेनेड लगे हुआ है, उसके लिए चंबर फूट गया था। कस्टमर देखा ना, वैसे ही चले गया सामी। उसकी वजह से पूरा ऑयल लीकेज हो गया, इंजन सीज हो गया पूरा। देख सकते हैं ये गाड़ी, उसका इंजन इधर फुल ओरलिंग हो रहा है। ये देख सकते हैं। पूरा फुल कंप्लीट फुल इंजन इसका।